तो इसको खोलना शुरू करें। सबसे पहले तो ये इसमें ये आया है ये यूजर मैनुअल। अब इसमें ये कार्ड्स निकाल अलग करेंगे। सबसे पहले इन सारे को निकाल देते हैं। अब हम इसको अलग करेंगे। वाओ दिव्यांशी, आपके पास इतने सारे कार्ड्स हैं। यस। अरे ये गेम तो वाकई कुछ मजेदार होने वाला है। यस। अच्छा, तो इनमें से कैसे कार्ड्स को निकालेंगे, कोई दिखाओगे? हाँ। अरे वाह, सारे कार्ड्स इस तरह से अलग होंगे। हाँ। अच्छा, ये हैप्पी बर्थडे के लिए बर्थडे। और कौन कौन से कार्ड्स हैं, प्लीज और दिखाइए। ये है गर्ल, ब्रदर। वाह, इतने सारे कार्ड्स। यस। ये निकालने के बाद हम गेम शुरू करेंगे। वाकई यह तो मजेदार गेम है, इसमें इतने सारे कार्ड्स हैं। ओह वाकई इसमें तो बड़ा मजा आने वाला है।